Hello students, today we have been given a question from sound intensity in decibels concept, and the question said that intensity level of a sound of intensity I is 30 decibel. The ratio I by I naught is where I naught is the threshold of hearing. The options are 3000, 1000, 300 and 30. So हमें बोला गया है कि इंटेंसिटी लेवल ऑफ साउंड ऑफ इंटेंसिटी आई वो 30 डेसिबल है, तो रेशियो आई बाई आई नॉट निकालना है, जहाँ पे आई नॉट थ्रेशोल्ड ऑफ हियरिंग है. So we will solve this question. First of all, we will see what's given. We have been given intensity level of sound whose intensity is I, whose intensity is I is 30 डेसिबल, और हमें आई बाई आई नॉट का रेशियो निकालना है, जहाँ पे आई नॉट थ्रेशोल्ड ऑफ हियरिंग है. So we will solve this question in step 1. In step 1 we will see that जो इंटेंसिटी लेवल का जो फॉर्मूला होता है, इंटेंसिटी लेवल जो फॉर्मूला होता है वो होता है 10 इंटू लॉग बेस 10 आई बाई आई नॉट. ओके, जहाँ पे आई है वो इंटेंसिटी है और आई नॉट थ्रेशोल्ड ऑफ हियरिंग है. और हम इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो इंटेंसिटी लेवल दिया गया है 30 डेसिबल. सो 30 डेसिबल इज इक्वल टू 10 इंटू लॉग बेस 10 आई बाई आई नॉट, और 30/10 इज इक्वल टू लॉग बेस 10 आई बाई आई नॉट, और 3 इज इक्वल टू लॉग बेस 10 आई बाई आई नॉट. और यहाँ से हमारे पास होगा आई बाई आई नॉट इज इक्वल टू 10⁻³ विच इज इक्वल टू 1000. तो हमारे पास आई बाई आई नॉट का जो रेशियो आ रहा है वो आ रहा है 1000, which is option B. So the correct option will be option B, 1000. I hope you all understood it well. Thanks. Please subscribe to Melvano YouTube channel.